हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय मिनी ब्लॉग। अभी हम लोग रेडी होकर जा रहे थे गाइस। देखिए सालों खाते हुए जा रही है, बेचारी को बहुत लेट हो चुका था और हम लोग जैक्सन पे पहुंच गए थे। हम लोग जाने वाले थे ट्रेन से गाइस, और उसके बाद हम लोग ने ट्रेन लिया जहाँ पे बहुत ज़्यादा गेदर होता था, मतलब बहुत ज़्यादा भीड़ था। उसके बाद हम लोग ट्रेन से उतर चुके थे और हम लोग को ऑटो मिल नहीं रहा था, तो हम लोग को बस लेना पड़ा। फिर हम लोग आ गए थे अपने एग्ज़ाम सेंटर, जहाँ पे मैंने एग्ज़ाम लिया और फिर आ गए। जूस पीना था हम लोग को, जूस पिए और इसके बाद घर पे आ चुके थे गाइस। फिर मेरे मम्मी पापा को भूख लग चुका था, तो हम लोग मम्मी पापा को खिला रहे थे गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय, टेक।